हेलो माय यूट्यूब फैमिली। तो आज मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ asus VivoBook का लैपटॉप। तो चलो आइए करते हैं इसको ओपन। वैसे मैं पहले जो है इसकी अनबॉक्सिंग कर चुकी हूँ, बट आपके लिए मैं भी दोबारा इसको जो है अनबॉक्स करके आपको दिखा रही हूँ। तो आइए, मैंने इसको कर दिया है अभी ओपन। तो प्रॉपर इसमें जो है कवर लगा हुआ है लैपटॉप में बाहर से, तो कवर को मैंने हटा दिया है। और ये देखिए कितना प्यारा और स्लिम, बिल्कुल एकदम लाइट वेट और इजी टू कैरी है। तो आप देख सकते हैं चारों तरफ चारों साइड इसकी बहुत ही नाइस और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो ये देखिए, मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये जो प्रोसेस है इंटेल i3 1315U प्रोसेसर इसमें जो है, और 15.6 इंचज़ वाइड व्यू, चारों साइड से जो स्क्रीन व्यू है बिल्कुल क्लियर दिखेगा। और 15.6 इंचज़ न्यूमेरिक कीपैड है। कीबोर्ड में बैकलिट है जो कि अंधेरे में काफ़ी यूज़फुल है। लैपटॉप का जो कलर है वो सिल्वर है। और रैम 8 GB है और 512 SSD जो कि प्रोसेसिंग फास्ट करती है। विंडो 11 इसमें लाइफ टाइम है। और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो कि अभी लेटेस्ट है, और ये भी सबसे बड़ी बात है कि लाइफ टाइम है। और यूनिट साइड प्राइस की अगर हम बात करते हैं 15,990, और अगर हम ऑफर प्राइस की बात करते हैं तो हमें जो ये पड़ा है अभी बिलो 45,000। तो आप भी इसे परचेज़ कर सकते हैं। asus VivoBook का लैपटॉप बहुत ही अच्छा और बहुत ही नाइस प्रोडक्ट है। तो मैंने आपको सारा ये चारों तरफ से प्रॉपर अनबॉक्सिंग करके आपको ये शो कर दिया है। तो जिसको भी परचेज़ करना है वो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है। ओके, बाय बाय।